हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, ये जो बुलेट है क्लासिक 350 है, देख सकते हैं आप लोग। क्लासिक 350 है। तो इसका गाड़ी का जो जिनका बाइक है उन्होंने बोला है कि गाड़ी से साउंड कुछ आ रहा है। तो मैंने क्लास साइड है इसको खोल के देखा। तो देखिए इसका टाइमिंग चेन, जो क्लच चेन बोलते हैं इसको क्लच चेन कितना लूज है। इसको देखिए कितना लूज है क्लच चेन, देख सकते हैं आप लोग कितना लूज है क्लच चेन। देखिए अभी आप लोग को हम स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाते हैं, कैसा साउंड आएगा। तो दोस्तों इसका साउंड सुनिए, कैसा साउंड बन रहा है, देख सकते हैं आप लोग इसका साउंड। तो इसको एडजस्ट करके इसका बस साउंड सुनाते हैं आप लोग को। तो दोस्तों ये 10 नंबर गुटी से हम लोग खोल रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग 10 नंबर गुटी, इससे खोलेगा हम लोग नाट। एडजस्ट करेंगे इससे। तो एडजस्ट होने के बाद देखिए इसका क्लच चेन